चलाना बहुत मुश्किल होता है, फिर भी ये कोशिश कर रहा जारी रखा है। अब देख लो, आप देख सकते हो कितना मस्त बाइक चला रहा भाई। पिछला में हम लोग से रिच नहीं चलता भाई, कैसे चला रहा भाई, काफ़ी चलता भी है, गिरने का भी देखो भाई, गिर गया भाई।